أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک من زانت به الاسر کہ رمضان المبارک کے مہینے کی بے شمار فضیلتوں میں سے ایک عظیم فضیلت نزول قرآن ہے جو الفاظ و معانی کے ساتھ جمال باری کا پرتو لیے ہوئے ہے اور یہی عظیم ترین نعمت ہے. اس کے ساتھ قرآن حکیم کا اعجاز ایک اور ارشاد ہوا کہ کلام باری ہے اس لیے ہدن للناس تمام دنیاوی اخروی امور میں ساری نوع انسانی کے لیے اس میں ہدایت موجود ہے. جو نہ مانے اس کے لیے ہدایت بمانی رہنمائی ہوتی ہے اور مومن کے لیے ہدایت بمانی راہبری کی ہوتی ہے. جو قبول کرتے ہیں ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں راستے پہ چلاتا ہے, ہر کام ہر جگہ بتاتا ہے یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا, اور جو نہیں ایمان لاتے, چونکہ الناس میں تو سارے وہ بھی شامل ہیں جو ایمان نہیں لاتے, ان کے سامنے بھی ہدایت کو کھول کر رکھ دیتا ہے. ہدایت کیا ہے؟ کسی بھی کام کے کرنے کا جو صحیح طریقہ ہے وہ ہدایت کہلاتا ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کسی بھی کام کو کرنے کا جو صحیح طریقہ ہوتا ہے وہ سب سے سہل ہوتا ہے, آسان ہوتا ہے. اگر اسی کام کو ہم کسی اور طرح سے کریں تو وہی کام مشکل ہو جائے گا, پوری طرح ہوگا بھی نہیں, نتائج بھی مکمل نہیں آئیں گے اور مشکلات بھی اس میں ہوں گی. جس طرح دو نقطوں کو ملانے والا خط جو سب سے چھوٹا ہوتا ہے وہ خط مستقیم ہوتا ہے, اور ٹیڑھے میڑھے خط بناتے جائیں تو بھی دو نقطے تو مل جاتے ہیں لیکن وہ خط طویل ترین ہو جاتے ہیں, لمبے ہو جائے. جتنے اس میں ٹیڑھ میڑھ آئے گی جتنا منہنی ہوگا اتنا لمبا ہوگا. اب انسان کے سامنے عالم آب و گل میں پوری زندگی کے بے پناہ مسائل ہیں. ایک طرف تو اس کا واسطہ اپنے مالک سے ہے جو ہر لمحہ ہر لحظہ ہر آن اسے زندگی, صحت, رزق, تحفظ ہر چیز دینے کا ذمہ دار ہے. اب اس کا شکر کس طرح ادا کرے اور کوئی ایسا طریقہ جو مقبول بھی ہو محمود بھی ہو اچھا بھی ہو اور اللہ اسے قبول بھی کرے, اسی کے لیے بھی وجہ اعزاز ہو. عبادات میں غیر اسلامی طریقے جو رائج ہوئے ان میں سب سے بڑی کباہت تو یہ ہے کہ وہ غیر حق ہیں, کفر ہیں, لیکن اگر اس سے ہٹ کر بھی دیکھا جائے تو ان میں انسان کی تذلیل ہے. کہیں پتھر کے سامنے سر بسجود ہے, کہیں جانوروں کے سامنے سجدہ ریز ہے, کہیں پتھروں کے فرضی خداؤں کو خوش کرنے کے لیے انسانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے, کہیں مذہب کے نام پر ان کی عزتیں لٹ رہی ہیں,
और माल के लुटने तो का तो खैर अंदाजा ही नहीं होता कि हर बातिल मजहब में हर आने वाले से माल समेटा जाता है। इस्लाम ने अल्लाह के साथ ताल्लुकात में इस कदर फराखी दी कि जब आदमी कलमा पढ़कर इस्लाम में दाखिल होता है तो ये नहीं कहा जाता कि अभी तुम इतने साल कोर्स करो, इतनी मेहनत करो, फिर तुम अल्लाह के हुजूर पेश हो गए, ये तुम्हारे और तुम्हारे रब के दरमियान कोई दूसरा है, बल्कि बराह रास्त रब्बुल आलमीन के हुजूर पेश होकर अपनी मुनाजात करता है। किसी बंदे के आगे सजदा रेज नहीं होता, किसी मखलूक के आगे नहीं झुकता, वो नूरी हो या आसमानी हो, फरिश्ते हो या इंसान हो, बल्कि बराह रास्त उसकी जबीन अल्लाह के हुजूर झुकती है और अल्लाह करीम को मुखातिब करके गुफ्तगू करता है। बंदगी के जो तरीके बताए उनमें एक एजाज इंसानी को भी मद नजर रखा, ऐसे तरीके हैं जिसमें इंसान की अजमत बढ़ती है। कोई भी इबादत हो जो अल्लाह अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसकी तरफ रहनुमाई फरमाई, जो कुरान की हिदायत के मुताबिक है, उसमें दोनों बातें मौजूद हैं। एक तो इंदल्ला मकबूल है, दूसरे उसमें इंसान की इज्जत नफ्स बढ़ती है, कम नहीं होती, तजलील नहीं होती। और आबिद को देखने वाले के दिल में भी उसका एहतराम बढ़ता है। तीसरी बात कि हर इबादत, हर तस्बीह अपने अंदर एक कैफ रखती है, एक ज़ौक रखती है, एक ऐसी हालत रखती है जो दिल पे वारिद होती है और उसका दिल रोशन से रोशन तर होता जाता है। दिल की ये रोशनी उसे दारे दुनिया में, दुनिया की तारीकियों में उसके हाथ में सूरज होती है, भले बुरे की तमीज उसमें पैदा हो जाती है। और अजीब बात है कि बंदे मोमिन में अगर गुनाहगार भी हो तो इस्तेदाद कार काफर की नस्बत ज्यादा होती है, सुखन फहमी काफर की नस्बत ज्यादा होती है और दुनियावी अमूर को समझने की इस्तेदाद भी बढ़ जाती है। फिर उसके साथ उसके बाद इंसान का ताल्लुक इंसान से आता है, माशरे से आता है, कौम से और फिर अक्वाम आलम से आता है। तो कदम कदम पर कुरान हकीम ने रहनुमा उसूल बता दिए और ये सिर्फ अल्लाह ही कर सकता था जो सारी इंसानियत का खालिक और इंसानों के मिजाजों के बनाने वाला और इंसानों की कुव्वत कार और उनकी इस्तेदाद से कमा हक्कुहु वाकिफ है। दुनिया में ये पहली बार हुआ कि शुमाल से जनूब और मशरक से मगरब तक जहां फैली हुई इंसानियत के औकात मुख्तलिफ हैं, एक जगह दिन होता है, दूसरी जगह रात होती है, मौसम मुख्तलिफ हैं, अब शुमाल में सर्दी है, जनूब में गर्मियां होंगी, इसी तरह जबानें मुख्तलिफ हैं, कद मुख्तलिफ हैं, हुलिये मुख्तलिफ हैं, रंग मुख्तलिफ हैं, सोचें मुख्तलिफ हैं, अकली जो एक फहम व इदराक की एक सतह है वो सतहें मुख्तलिफ हैं, फिक्रें मुख्तलिफ हैं, खुराकें मुख्तलिफ हैं, ग़िज़ाएं मुख्तलिफ हैं, इतने गुणों गुण इख्तलाफात में एक ऐसा कानून वजा करना
जो हर मौसम, हर हाल और हर सोच, हर फिक्र और हर इस्तेदाद के इंसानों के लिए काबिल कबूल ही न हो बल्कि नाफे हो, ये सिर्फ अल्लाह कर सकता। और कुरान करीम का एजाज यही है। अक्वाम मगरब जो कानून बनाती हैं वो अहले मशरक को रास नहीं आते, जो काम अहले मशरक करते हैं वो अहले मगरब को रास नहीं आते। इससे पहले जितने अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए वो सब भी साहिब किताब भी हैं, उनमें ऐसे भी हैं जिन्होंने उन्हीं किताबों की पैरवी की। सारे के सारे मखसूस कौमों की तरफ तशरीफ लाए, उन अकवाम के मिजाज के मुताबिक उसमें अहकाम थे, फिर एक महदूद वक्त के लिए, खास वक्त के लिए तशरीफ लाए। वक्त भी इंसानी जरूरतों को और औकात कार को तब्दील कर देता है। आप अपने इर्द गिर्द तब्दीलियां देखें तो गुज़श्ता निसफ सदी में जितना माहौल और माशरा बदला है, पाकिस्तान बनने से पहले तो ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि इस सरजमीन पर लोगों को ये चीजें पेश आएंगी, ये सवाल पैदा होंगे। तो तमाम शरीयतें मखसूस औकात के लिए, मखसूस अकवाम के लिए और मखसूस इलाकों के लिए नाजिल की गई। तमाम अंबिया इसी तरह मबूस हुए, लेकिन आकार नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत और कुरान का नुजूल ये सारी इंसानियत के लिए है, एक रसूल और एक किताब। अब इस किताब को चाहिए कि ऐसे मुतवाजन अहकाम दे इंसानी ताल्लुकात के, इंसानी रिश्तों के, खरीदो फरोख्त के, अदल के, सियासत के, निजाम हुकूमत के, माशी निजाम के, ऐसे मुतवाजन अहकाम अता फरमाए कि जो न जमानों से मुतासर हों, न औकात की तफरीक से मुतासर हों, न लोगों के मिजाज से मुतासर हों, बल्कि हर मौसम, हर हाल में, हर इस्तेदाद के बंदे के लिए काबले अमल हों। और यही कुरान का एजाज है, इसने ऐसे अहकाम अता फरमाए। आप अगरचे कोई इस्लामी हुकूमत और इस्लामी निजाम आज नहीं है, लेकिन इबादात का निजाम तो मौजूद है और मुसलमान रूए जमीन पर जहां हैं नमाज भी अदा करते हैं, रोजा भी रखते हैं, हज ज़कात का एहतमाम भी करते हैं। तो ये सामने की बात नहीं है कि कुतुब जनूबी से कुतुब शुमाली तक जहां भी कोई मुसलमान है अजान कह रहा है उसे कोई तकलीफ नहीं, नमाज अदा कर रहा है औकात नमाज या रोजे के औकात की या इबादात में। इंसानी मिजाज या वक्त की तफरीक या जमानों की तफरीक से कोई फर्क नहीं पड़ा, उसी तरह वही नमाजें, ऐसी मुतवाजन तरीके इबादत है कि 14 सदियां बीत गईं, जमाने बीत गए, लेकिन वो आसान, हर एक के लिए मुमकिन अमल और रूए जमीन पर उस पर अमल हो रहा है। जब इस्लामी रियासत बनी और खुलफाए राशिदीन रिदवानल्लाह अलैहिम अजमाइन ने विसाल नबवी के रुबा सदी तक हस्पानिया से चीन तक और साइबेरिया से अफ्रीका तक एक ऐसी रियासत बना डाली जो तारीख इंसानी में अपनी मिसाल आप ही है, कोई दूसरी इतनी बड़ी सल्तनत नजर नहीं आती। और आज जो 57 या 56 रियासतें मुसलमानों के पास हैं, ये उसी रियासत के बिखरे हुए टुकड़े हैं जिसमें से बहुत कुछ जाया भी हो गया। तो इस 3/4 रुए जमीन पर ये रियासत फैल गई थी जिसमें हर खित्ते के, हर इस्तेदाद के, हर रंग के, हर नस्ल के, हर मौसम के लोग शामिल थे और उन सब पर वही कानून लागू था जो कुरान करीम ने दिया, और कहीं कोई मुश्किल पेश ना आई बल्कि सबको आसान, सहल
और सबको वो महबूब था कि उसमें अदल सबके लिए था, इंसाफ सबके लिए था, अमन सबके लिए था, सलामती की जमानत सबके लिए थी। हमारी ये बदनसीबी कि हमने समझौतों की राह अपना ली, जबकि इस्लाम में समझौता नहीं है। बंदा दो हाल में होता है, या मोमिन या काफिर। कुफर और इस्लाम के दरमियान समझौते की गुंजाइश नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलि वसल्लम से सरदारान कुरैश ने कई मर्तबा इस बात पे कोशिश की, जमा होकर ये कहा कि आपने एक नए खुदा का तसव्वुर दिया, आपने एक नए दीन का तसव्वुर दिया, आपने नया तरीके इबादत बताया। हमारे खुदाओं को, हमारे दीन को, हमारे तरीके इबादत को मुस्तरद कर दिया। अब हमारे साथ एक और बात, एक बात पे मुआहदा कीजिए। इस सब के बावजूद हम आपसे कोई तारुज नहीं करते, एक शर्त पर कि आप हमारे खुदाओं को, हमारे तरीके इबादत को, हमारे दीन को बातिल न कहें। हमें हमारे दीन पे चलने दें, आप अपने दीन पे चलें। आपने जो खुदा का तसव्वुर दिया है, जो उसे माने वो उसे मान ले, आपने जो तरीके इबादत बताया, जो उस तरह करना चाहे वो उस तरह करता रहे, आप जिसे दीन कहते हैं, जो उसे दीन मानता है वो उसे मानता रहे। तो पहले भी तो दुनिया का हर मजहब मक्के मुकर्रमा में मौजूद है और हम सारे मिलजुल कर गुजारा कर रहे हैं, एक मजहब और सही। आप अपने दीन की बात तो करें, लेकिन हमारे दीन को भी दीन रहने दें, उसे कुफर या गुमराही न कहें। फिर जिसकी मर्जी हमारे साथ चले, जिसकी मर्जी आपके साथ चले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब था कि मैं अपनी तरफ से नहीं कहता कि मैं तुम्हारे साथ समझौता करूं। मुझे जो कुछ कहने का हुक्म दिया जाता है, जो अल्लाह की वही होती है, वो मैं कह देता हूं, और वो कहना ही मेरा मनसबे जलीला है। कुफर और इस्लाम के दरमियान समझौता नहीं होता, हक और बातिल इकट्ठे नहीं रहते, रात और दिन यकजा नहीं होते, आग और पानी मिलकर नहीं रह सकते, नूर और जुल्मत में रिश्ते नहीं हुआ करते। सारा दीन अगर बंदे के पास हो और उसमें एक छोटा सा नजरिया कुफर का या शिर्क का शामिल कर ले, तो क्या समझते हैं दीन बच जाएगा? दीन उसे छोड़ जाएगा? या वो शिर्किया या कुफरिया नजरिया छोड़ना होगा, या सारे का सारा दीन चला जाएगा। एक मटका अगर अड़के गुलाब का भी भरा हुआ रखा है, तो उसमें एक कतरा पेशाब डाल दो, काफी है सारे को खराब करने के लिए। ये हम हैं, हम अजीब लोग हैं कि हमारी इबादत वो है जो हमें आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, और हमारी मईशत वो है जो यहूद की है। बड़े अजीब लोग हैं हम। हमारा अकीदा वो है जो कुरान करीम बताता है, और हमारा अमल वो है जो कुफार का है। हमारा ईमान किताबुल्लाह पर है, हमारी शक्ल हिंदुओं, काफरों, यहूदियों, ईसाइयों के साथ लिबास उन जैसा, रहन सहन उन जैसा। मिलाद हो तो बंदा अलग नहीं किया जा सकता कि हिंदू कौन है, मुसलमान कौन है, ईसाई कौन है, यहूदी कौन है, सब एक जैसे। ये इस जमाने की ईजाद है कि बंदा मुसलमान भी रहे और सूद भी खाए, बंदा मुसलमान भी रहे और कत्लो गारत गरीबी करे, बंदा मुसलमान का मुसलमान भी रहे और दूसरों की जान माल इज्जत आबरू लूटता भी रहे। लेकिन ये
हम अपने आप से धोखा कर रहे हैं, इसका फैसला तो मैदान हशर में होगा कि अल्लाह करीम क्या फैसला सादर फरमाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद आली है, मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबहत इख्तियार करेगा उसी कौम के साथ उसका हशर होगा। और कमा काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस कौम जैसा अखलाक अपनाएगा, जिस कौम जैसा किरदार अपनाएगा, जिस कौम जैसे आमाल अपनाएगा, जिस कौम का हुलिया अपनाएगा, रोजे महशर उसी कौम के साथ उसका हशर होगा। यहां हम अपना दावे इस्लाम लिए बैठे हैं, लेकिन हमारे इस दावे में इतनी जान नहीं है। एक आदमी बताता है जी इस प्याले में जहर है, पीने वाला हलाक हो जाएगा, उसे कोई मजबूर भी नहीं करता, फिर वो प्याला वो खुद ही क्यों पीता है? इसलिए कि उसे यकीन नहीं है कि इसमें जहर है। वो खबर जो वो दे रहा है उसमें जान नहीं है, वरना वो न पीता। हम जब कहते हैं कि ये काफिराना किरदार जो है ये सही नहीं है, तो उससे बाज क्यों नहीं आते? दो सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि हमारी हुकूमत का निजाम माशी निजाम सूदी है, लेकिन क्या बगैर सूद के बैंक में पैसे रखे जाएं तो कोई हुकूमत उस पर जुर्माना करती है? नहीं ना करती। तो कितने लोग हैं मुल्क में जो सूद रजाकाराना तौर पर नहीं लेते? क्या हमारा इस्लाम इतना ही कमजोर है कि कोई हमें पकड़कर जबरदस्ती उस पर खड़ा करे तो रह सकते हैं, अपनी मर्जी से नहीं रह सकते? तो फिर इस्लाम तो ना हुआ ना, फिर तो एक रिवाज हो गया, रस्म हो गई। इसी तरह अमली जिंदगी में आप देखें, इलाकाई या कबायली रसूमात की पाबंदी फराइज से ज्यादा की जाती है, अगरचे वो दीन के खिलाफ क्यों ना हो। हर कबीला, हर फर्द अपने खानदानी या कबायली रसूमात को फराइज पे तरजीह देता है। इस्लाम क्या है? दुनिया के सारे रिवाजात के मुकाबले में अल्लाह की इताअत को तरजीह देना, रसूलुल्लाह सल्लम की सुन्नत को तरजीह देना। तो हम जब कहते हैं कि जी इस्लाम पर अमल करने में भी हमें तो कुछ नहीं मिला, मैं नमाजें भी बाकायदगी से पढ़ता हूं, तहज्जुद भी पढ़ता हूं, लेकिन हम ये सोचना भूल जाते हैं कि अगर कोई हिंदू बनिया पांच वक्त मस्जिद में आकर हाथ मुंह धोकर उठता बैठता रहे तो उस पर नमाजों का फल मुरतब होगा? उसे पहले ईमान लाना होगा। अगर हमारे ईमान भी रसूमात की कैद में चले गए और हमारी उम्मीदें भी गैरुल्लाह से वाबस्ता हो गईं, तो फिर हमारे सजदे असर क्या लाएंगे और हमारी नमाजों और हमारी इबादत का नतीजा क्या होगा? ये तो एक एक्सरसाइज है जो लोग कर रहे करते हम लोग करते रहते हैं। और अगर तौफीक ईमान नसीब हो तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे खित्ते जमीन पर हैं जहां हमें कोई मजबूर करके किसी काफराना काम पर नहीं लाता। तशब्बुह बिल्कुफार के लिए कोई कानून, ऐसे मुल्क भी हैं, मसलन तुर्की की मिसाल ले लीजिए जहां दाढ़ी रखना कानूनन मना है, या और इबादात इस तरह से या दीनी उमूर में जबरदस्ती जो की जाती है हुकूमत। तो हमारी तो ये खुशबख्ती है कि यहां तो कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन फिर भी लोग उस तरह करते हैं, यहूद हनूद की तरह उस मईशत में जाते हैं। तो ये हमारे आमाल की शामत, हमारे किरदार की शामत, और इस्लाम के साथ जो मजाक बहसियत मुसलमान हम करते हैं, क्या नमाज के वक्त सजदा करते हैं, और कितनी अजीब बात है कि हमारे, मैं समझता हूं अगर कम भी होंगे तो 60% से ज्यादा दुकानदार हाजी होंगे।
बाकायदा नमाजें भी पढ़ते होंगे, लेकिन क्या किसी शहर में आंखें बंद करके आप किसी दुकान पर जा सकते हैं कि वो झूठ नहीं बोलेगा, सही कीमत बताएगा और सौदा पूरा तोलेगा? या हर दुकान पे जाके जरूर झगड़ा करना पड़ता है? अब झगड़े में जो पैसे हम कम करवाते हैं, क्या वो अपने पल्ले से दुकानदार डालता है? जो झगड़ा करता है उसमें जो कम करवाता है, उसके बाद भी वो अपना मुनाफा रखता है, घाटे में तो नहीं बेचता। मुझे एक दफा इत्तेफाक हुआ, क्योंकि बाजार से खरीद का मौका मुझे कम ही होता है, इत्तेफाक ही कम होता है। मैं रावलपिंडी में था तो गाड़ी में एक थर्मस होता है, वो टूट गया। तो मैंने कहा चलो बाजार से गुजर रहे हैं, लेते जाएं। मैं एक दुकान में गया, नए नए बाड़े बने थे उन दिनों पिंडी, और बाहर की अच्छी चीजें मिल जाती थी। अब ये भी एक अजीब बदनसीबी है कि यहां की बनी हुई, मुसलमानों की बनाई हुई दवा भी खरीदो तो वो खालिस नहीं है, और काफरों की बनाई हुई दवा खरीदनी पड़ती है कि उसमें जो लिखा है वो अज्जा तो होंगे। कोई बर्तन, चाकू, छुरी, कपड़ा यहां का खरीदो, कीमत और है, बताया और गया है, चीज और है, और काफरों की बनाई हुई खरीदो, जो लिखा है वो तो होता है। मैंने उससे एक जापानी थर्मस मांगी और उस जमाने में उसने मुझसे 120 रुपया तलब किया। मैंने उसे 120 रुपया दे दिया। थर्मस उसने मुझे दिखाई, ये थर्मस है जी, वो उसके पैकेट पे लिखा हुआ था, इसमें इतने कप चाय आती है, इतनी इसकी ये क्वालिटी है, ये ठीक है भाई, दे दो। उसने कहा जी नहीं, पैसे जब मैं दे चुका तो उसने कहा नहीं जी मुझे वापस करें। उसने गत्ते के डब्बे से थर्मास निकाली, फिर थर्मास को खोला, फिर उसके अंदर से वो शीशे की बोतल निकाली, वो अलग रखी, फिर अंदर गया दुकान से दूसरी बोतल लाया, वो उसमें डाली, उसे बंद किया और मुझे पकड़ा। मैंने कहा ये क्या किया तुमने? कहने लगा जी हम 120 मांगते हैं, लोग झगड़ा करते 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 60, 65, 50 तक खरीदते हैं। अब इसमें जिसका हम 120 लेते हैं, इसमें 90 रुपए की तो ये अंदर की बोतल होती है शीशे की, और 10-12 रुपए का कवर होता है, 8-10 रुपए हम कमा लेते हैं। वो हमें सिरे से देते 50 हैं तो हम पाकिस्तानी जो मिलती है 20 रुपए की या 30 रुपए की बोतल, हम ये निकाल लेते हैं गैर मुल्की बोतल और उसमें पाकिस्तानी फिट करके रख देते हैं। इन्होंने पैसे तो कम ही करने हैं, 50 या 60 देंगे तो भी 5-10 बच जाएंगे। तो मैंने 120 मांगा, आपने दे दिया। मुझे बड़ी शर्म आई कि मैं वो पाकिस्तानी बोतल आपको, मैंने वो पाकिस्तानी निकाल लिया, इसमें मैंने जापानी डाल दिया। और मैं फिर भी इस बात पे अल्लाह का शुक्र कर रहा था कि चलो जैसा भी है, इसमें ये एहसास तो है कि जिसने पूरे पैसे दिए हैं उसे तो चीज सही दे दूं। अब तो ये एहसास भी नहीं रहा, यानी वो जमाना भी बीत गया, इस बात को भी अब 30-40 साल हो गए। तो हजरात कुरान हकीम को महज किस्से की तरह पढ़ना और महज तरावी में सुनना और कुरान खत्म हो गया और खत्म करना, मैंने 10 खत्म किए, मैंने 3 किए, इन सब का मकसद सिर्फ ये है कि वो कुरान का जो हुदन लिन्नास, कायनात के लिए अल्लाह के साथ रिश्ता और बंदों के साथ रिश्ते का जो अंदाज, जो तरीके, जो सलीके से खाता है वो अपनाए जाए। और अल्लाह करीम फरमाते हैं बय्यनात मिन अलहुदा वल फुरकान, कुरान ने कोई ऐसी बात नहीं की जिसमें तलब्बुस हो या आदमी गलतफहमी का शिकार हो, ऐसा है या ऐसा नहीं। बय्यनात मिन अलहुदा, दलायल के साथ और वाज़े तौर पर खरे को खोटे से अलग कर दिए, और फुरकान उसमें अलग अलग फर्क कर दिया, अलग अलग कर दिया, हक अलग है, बातिल अलग है। एक गडरिया भी जो कलमा पढ़ता है ये दो जुमले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उस गडरिये को भी इतना इल्म दे जाते हैं कि वो भी कयामत की बात करता है। उसे नाम लिखना नहीं आता, उसे किताब पढ़ना नहीं आती, उसे दुनिया का शऊर नहीं है, लेकिन रूह
बदन कब्ज रूह मौत माबादुल मौत बरज़ख कब्र में क्या होता है जो फलसफी नहीं जानते वो गडरिया इन दो जुमलों की बदौलत जान जाता है और उसकी निगाह भी अरसे मैशर तक वसी हो जाती कि फर्ज़ कयामत को क्या होगा। तो कुरान हकीम ने जो रोशनी बांटी है हुदन लिन्नास दुनिया में, आज हम ये कहते हैं कि काफर कौमें तरक्की कर गईं और हम नमाजें पढ़ पढ़ कर सजदे कर कर के हम पीछे रह गए, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि जब इस्लाम ने 3/4 दुनिया पे रियासत बना ली थी तो अहले यूरोप को द केव मैन कहते थे, ये लोग गारों में रहते थे, इन्हें मकान बनाना नहीं आता था। ये बड़े सगीर जहां बड़े बड़े रियासतें और सल्तनतें और राजे महाराजे थे, आज भी आप उस ऐद के हुक्मरानों की तस्वीर देखें तो अनसिले कपड़े एक चादर कमर के साथ लपेटी हुई है और बस अल्लाह खैर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।